तो सानाम को जोहार गे। इन नितों हेज कना बारहरवा और बारहरवा नितो स्टेशन बगल रे मिनाया ठीक है। नय पे नेल दाड़ा नितो दो दाग दा झिपिर झिपिर और जो कमी लगी हेज लेना बारहरवा BSK कॉलेज तो ओंडे दो कमी दो पुरावना और नितो दो ओड़ा से गे रुवाड़ रेया मने हुयुग कना और नितो दाग ए कान खानते बइन देज कना गाड़ी को हो। तो चलो सावरे मने गाते कोड़ा और कुछ उनका नोडेना नज़ारा और नय इन फेस दो उनका पे नेल दाड़े कना और नोडे दो स्टेशन कना और नोडेना भीड़ दो थोड़ा ज़्यादा गया चेदा से दाग हो दाग दा और एक तो ऊपर से गाड़ी हिजुग लगी फाइनली हेजना गाड़ी और नय पे नेल दाड़े कना और नवा गाड़ी दो चला साहिबगंज से और तीना भीड़ दो कुछ अलग ही मेना नेल दाड़े कना पे भीड़ थोड़ा जूम आउट जूम इन करते नेल ची बना ठीक है। नेल पे पूरा खतरनाक भीड़ कना और तो हर दिकू ददड़ रही मेना पा मतलब गाड़ी नोते रे तायम ᱧᱚᱜ रे तिंगुइना तो ओना खानते पूरा खतरनाक भीड़ कना भाई नेल दाड़े कना बन और नवा दो साहिबगंज से चला और फाइनली इᱧᱟᱜ लुक पे नेल दाड़े कना नोडे इñho झिपिर झिपिर दाते थोड़ा बहुत लहब बड़ा कना उब को और चितान दो ओवर ब्रिज चितान रे उनका गे हर मेना को जहां दो स्टेशन रे को ताहे कना ठीक है। तो उनका तो मने हुयुग कना नोडे को असर बड़ा कते ओड़ा से गे रुवाड़ हुयुआ और नोडे कुछ उनका नोडे नज़ारा पे नेल दाड़े कना चितान दो कना ओवर ब्रिज लतार रे गे मेना इन और सो अति को फाइनली हेज सेटर नहीं ओड़ा दो बइन तिया का यार मतलब हेज नहीं नोते नितो दाले आतो से और जो कमी थे कना उना को दो पूरा चबायना जो चेक कुछ कमी लगी चलावना तो उना को दो पूरावना नितो दो ओड़ा सेटर लगी हाँ नय आले से बैहड़ नेल पे और नवा दो हुइना मेन रोड आले आतो चला डहार रिया मेन रोड कुछ उनका गी और नवा बहुत बार मतलब वीडियो रे नेल बड़ा उदुग बड़ा का हाँ माथा बहुत ही तकलीफ नितो मा फिर भी चे को मता सितुंग केदा से नेतार दाग दिन उन बांगना तो उन ये बनुआ बड़ी बनुआ और बांखा अड़ी बड़ी तहन गना नोडे पूरा हालत खराब मतलब पनाही हो बाम हर दाड़ा एकेन चप्पल हजू में इन खराब करते चला हुई आले से और चे कुछ क्या हुआ तो ना हाँ इन लैते तबना लेकिन नितो दो बड़ी सितुंग का समय हुई तो 2 बजे और दाग बड़ाई कान हेते स्टेशन रही तहे कना गाते कोड़ा सला और नितो दो ओड़ा से गे बन चला लेंगे ठीक है।